इस छोटी सी बर्ड की डांस करती हुई वीडियो व्हाट्सएप पे बहुत वायरल हुई थी, लेकिन क्या ये सच में डांस कर रही थी? मैं आपको बताता हूँ। इस बर्ड का नाम है अमेरिकन वुडकॉक और ये डांस नहीं करती है, बल्कि ये इस तरीके से अपने शरीर का पूरा दबाव रेत पर डालती है। उससे क्या होता है, रेत की ऊपर वाली लेयर में जितने भी छोटे मोटे कीड़े मकोड़े होते हैं वो सब बाहर आ जाते हैं, और बाहर आ जाते तो फिर तो आपको पता ही है क्या होगा, चिड़िया उन्हें खा लेती है और अपना पेट भर लेती है। तो है ना कितनी इंटरेस्टिंग बात। ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए आप प्लीज सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल। अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय।